तो दोस्तों ये बंदा इंस्टाग्राम पे एक वीडियो देखता है जिसमें एक मंकी टॉय को ऊपर से नीचे गिराया जाता है, तो कुछ ऐसा हाल हो जाता है। तो गाइस इस बंदे को इस वीडियो पे यकीन नहीं होता और ये बंदा भी सेम टॉय खरीद कर ले आता है। तो इसे ट्राई करने के लिए ये बंदा अपनी छत पे चला जाता है और उतनी ऊंचाई से देखो किस तरह से इसे फेंक देता है। ये अब उसे देखने के लिए बहुत तेज़ी से नीचे जा रहा है। तो गाइस अगर आप भी ये टॉय खरीदना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। देख सकते हो गाइस ये बंदा कितनी तेज़ी से जा रहा है और कितनी हाइट से इसे फेंका है। तो गाइस देख सकते हो इस मंकी टॉय को पोपट हो गया। एंड गाइस ये देखो कितना कूल लग रहा है।